बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपके लाए हैं बिल्कुल ही नहायत इम्पोर्टेड एंड लेटेस्ट डिज़ाइन ऑफ बैग्स एंड अगर इसमें से आपको कोई पसंद आ जाए इसे आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और भी आप बैग के खूबसूरत डिज़ाइन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हर किस्म के ड्रेस डिज़ाइन एंड ज्वेलरी कॉस्मेटिक आर अवेलेबल ऑन माई दिस चैनल एंड यू कैन गेट फ्रॉम थ्रू दिस लिंक बिफोर सब्सक्राइब माई दिस चैनल। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपके लाए हैं बिल्कुल ही नहायत इम्पोर्टेड एंड लेटेस्ट डिज़ाइन ऑफ बैग्स एंड अगर इसमें से आपको कोई पसंद आ जाए इसे आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और भी आप बैग के खूबसूरत डिज़ाइन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हर किस्म के ड्रेस डिज़ाइन एंड ज्वेलरी कॉस्मेटिक आर अवेलेबल ऑन माई दिस चैनल एंड यू कैन गेट फ्रॉम थ्रू दिस लिंक बिफोर सब्सक्राइब माई दिस चैनल। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।